वेरी गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आज जो पोएम मैं आप सबके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ ये पास जी की अब विदा लेता हूँ। आई जस्ट होप कि आप सभी को ये पोएम पसंद आएगी। आइए सुनते हैं अब विदा लेता हूँ। अब विदा लेता हूँ मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूँ। मैंने कविता लिखनी चाही थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविते में महकते हुए धनिये का जिक्र होना था, ईख की सरसराहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से टपकती ओस और बाल्टी में दूहे दूध पर गाती झाग का जिक्र होना था। और जो भी कुछ मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा उस सब कुछ का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कुराना था, मेरी जांघों की मछलियों को तैरना था और मेरी छाती के बालों की नरम शॉल में से स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और जिंदगी के सभी रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के इस उलझे हुए नक्शे से निपटना। और यदि मैं लिख भी लेता शगुनों से भरी वह कविता, तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था, तुम्हें और मुझे छाती पर बिलखते छोड़कर मेरे दोस्त। कविता बहुत ही निस्सत्व हो गई, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ रहे हैं। और अब हर कविता से पहले हथियारों के खिलाफ युद्ध करना जरूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज को बहुत आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस स्थिति में मेरे चुंबन के लिए बढ़े होठ की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना या तेरी कमर के लहरने की समुद्र की सांस लेने से तुलना करना बड़ा मजाक सा लगता है। तो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तुम्हें मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ। और अब मैं विदा लेता हूँ। मेरे दोस्त, हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाले अपने गांव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं। और चांदनी में पगे हुए टोप के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, यह हमें याद रखना होगा, क्योंकि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता, याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया करना चाहता हूँ उन सभी हसीन चीज़ों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रही, और उन आन जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गई। मैं शुक्रिया करता हूँ अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी हर हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरे दिल लगाए रखती थी तेरे इंतजार में। रास्ते पर उगी हुई रेशमी घास का, जो तुम्हारी लड़चती चाल के सामने हमेशा बिछ जाता था। टिंडों से उतरी कपास का, जिसने कभी भी कोई उज्र न किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई। गन्नों पर तैनात बिंदियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की भनक रखी। जवान हुए गेहूं के बालियों का, जो हम बैठे हुए न सही लेटे हुए तो ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूँ सरसों के नन्हे फूलों का, जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केशों से पराग की सर झाड़ने का। मैं आदमी हूँ, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना हूँ, और उन सभी चीज़ों के लिए जिन्होंने मुझे बिखर जाने से बचाए रखा, मेरे पास शुक्राना है। मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसा कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़े रहकर जख्म के बढ़ने के दिन की कोई कल्पना करे। प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरी दोस्त, यही होता है धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में घूम जाना। जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी नहीं आएगा जिन्हें जिंदगी ने बनिया बना दिया।
जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर न खींचना, जिंदगी के फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम को चीर कर मिलना और विदा होना बड़ी शूरवीरता का काम होता है मेरे दोस्त। मैं अब विदा लेता हूँ। तू भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पाल कर जवान किया, कि मेरी नजरों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने को, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगनों ने तुम्हारा मोम जैसा शरीर कैसे सांचे में ढाला। तू यह सभी कुछ भूल जाना मेरी दोस्त, सिवा इसके कि मुझे जीने की बहुत लालसा है, कि मैं गले तक जिंदगी में डूबना चाहता था। मेरे भी हिस्से का जी लेना मेरी दोस्त, मेरे भी हिस्से का